Hello students, how are you? Hope you all are fine. Students, today we will do phonic sound of I. Open your page number 11. Phonic sound of I. Let's start reading. Students, सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो आई साउंड है उसमें साउंड आती है ई की. ठीक है, ई. जैसे ई साउंड में ए की साउंड आती थी और ए में ए की आती है. पी ए एन पैन, पी ई एन पेन. तो आई में आएगी ई की साउंड, पी आई एन पिन. ओके, लेट्स स्टार्ट रीडिंग स्टूडेंट्स. टी आई एन टिन, पी आई एन पिन, बी आई एन बिन, जे आई एन जिन, डब्ल्यू आई एन विन, डी आई एन डिन, के आई टी किट, एच आई टी हिट, बी आई टी बिट, एफ आई टी फिट, एस आई टी सिट, पी आई टी पिट, एफ आई जी फिग, पी आई जी पिग, बी आई जी बिग, डी आई जी डिग, डब्ल्यू आई जी विग, आर आई जी rig. Come to the next line. B I L double L, sorry. B I double L bill, H I double L hill, F I double L fill, W I double L will, K I double L kill, P I double L pill. ओके स्टूडेंट्स, ये आपकी रीडिंग है फोनिक साउंड ऑफ आई. इसकी आपने डेली रीडिंग करनी है. ओके, बाय बाय.